अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है सबका? ठीक ठाक हो सब? खैरियत है? अच्छा जी, आज क्विक ट्रिप जो सा है वो शॉपिंग वाला ट्रिप है। बेसिकली ग्रोसरी शॉपिंग, घर का थोड़ा सामान, ये वो टॉयलेटरीज वगैरह। तो सबसे पहले स्टॉप करेंगे हम मस्जिद के बाद। चैरिटी वो ड्रम्स पड़े हुए वहाँ पे, क्योंकि काफ़ी कपड़े थे चैरिटी के लिए। तो हमने कहा पहले वो ड्रॉप कर देते हैं, उसके बाद फिर ऐसा चलेंगे। तो बाकी भी सबसे पहले चैरिटी वाली जगह पे चलते हैं, आपको भी दिखाते हैं। गाइस आ गए जी चैरिटी प्लेस पे। लोग जी खुला गाड़ी का। हम कपड़े ज़ाया करने की बजाय जो है ना चैरिटी में डाल देते हैं, किसी के काम आ जाए। ऐसे करके इसके अंदर डालो और उसके बाद खुश है। गाइस आपसे एक बहुत ज़रूरी बात शेयर करनी थी कि ये जो आप देखेंगे ना सामने, ये बेसिकली चर्च होता था। तो अभी जो है माशाल्लाह ये मस्जिद बन गई है। ये एक जानने वाले हैं अपने, ये उन्होंने भाई जी इसको अल्लाह का घर बना दिया। बिल्कुल अभी रिसेंटली, ज़्यादा देर भी नहीं हुई। बड़ी खुशी हुई है माशाल्लाह। ट्रिप टू एस्टा मिसिज ले ये साथ। ये रमज़ान के बाद जो था ना हमारी फर्स्ट शॉपिंग है। यस ईसा, यस यस नाइस। ये जी एज अ वेस्ट ब्रिज for 24 hours. Lisa, here, look at me. Nice. Yes, nice. चलो जी अंदर जाकर कोई देखें, कुछ शॉपिंग देखिए। Lisa, hi. Where are you going? Huh? You getting up? ठीक ठाक किस्म का साइज है इसका। अभी ठीक ठाक पैसे खर्च होंगे थे। What are you doing, Khadija? Huh? What's that? ये क्या लिया? Respect. वैसे चंगी दवाई फेर रही है। Debbie, what you saying? I don't think guys. Huh? Guys. What you saying? Guys. Debbie? Hey, Lisa? Why are you screaming? Why? Why screaming? What? Wow! What? Mall. What? गाइस समर टाइम नज़दीक आया तो ये देखें एज़ा में पखे भी आ गए। 25 पाउंड ईच। पता लग गया कि गर्मी आने वाली है। इसे दे बेबी। डैमेज हो गया चंगा भला सोहना जिहा करके टीका हो गया। हुण अगला स्टॉप देखो कितने जा रहे हैं। हिस्सा नेक्स्ट ट्रिप जो सा है वो एलडी का मिशन फर्स्ट जो सा है वो हो गया कंप्लीट। एंड वी डोंट नो going for the second mission now. Huh? They're all in the bag. So काफ़ी बिजी था जी आज ऐसा भी।
तो नेक्स्ट स्टॉप जो है वो एलडी था और मिसेज मुझे साथ लेके नहीं गई क्योंकि उसको पता है कि मैं अंदरों रफड़ पा देना, कुछ ज़्यादा वेस्ट नहीं कर देना टाइम। वो अकेली चली गई, वो कहती है मैं अकेली जाऊँगी यहाँ पे। कार्ड लेके है मेरा, दुआ करना बस अल्लाह खैर करे। बच्चे मेरे को छड़ गई पीछे। ईसा look at this, look at this brother, look at this Krija, look at this. Oh ओए ओए हो गाइस, आज फिर देखें जरा वेदर चेक करें। इतना अच्छा था वेदर और ये हो गया। गाइस नेक्स्ट स्टॉप बारबेक्यू एक्सप्रेस से पिज़्ज़ा ऑर्डर किया क्योंकि आज खाना तो बना नहीं है घर पे, आज बारबेक्यू एक्सप्रेस ही चलेगा। देखो आज पिज़्ज़ा। हेलो गाइस, पिज़्ज़ा खा लो अपना स्टाइल। स्पाइसी प्रॉन क्रंच रोल, ये जी सुशी हलाल। इसमें सिर्फ जो है ना वो अपना फ़िश ही है और कोई ऐसी आइटम नहीं है। ये आज शॉपिंग करने गए थे ना, ये वहाँ से लेके आए स्पेशल। बहुत मज़ेदार है, लास्ट टाइम भी खाया था, बहुत मज़ा आया था। ये बस समझे स्नैक खाने लगे हैं। देखिए कैसा खूबसूरत लग रहा है, क्रंची क्रंची। हेलो फ्रेंड्स, सुशी खा लो। हाय ईसा, ईसा बस अभी उठ के आया ही है, अभी स्टिल जो सा थोड़ा सा टाइट है। अभी डैडी के शोल्डर पे रिलैक्स कर रहा है। You wanna sleep baby? हाँ, wanna sleepy? आइसक्रीम खा लो। अभी जी आइसक्रीम चलने लगी है, साथ मूवी देखेंगे और साथ आइसक्रीम खाएंगे। बच्चे भी रेडी हैं आइसक्रीम खाने के लिए, तो साथ साथ मूवी भी देखेंगे। ये देखिए, ये देखिए ज़रा, ये देखिए। नो बस, नो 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 आइसक्रीम, नो आइसक्रीम फॉर यू। Nah, no nice. E. Brother, हेलो फ्रेंड्स, आपको आइसक्रीम खा के मिलते हैं। The next day. Yes guys, तो आज आपको दिखाते हैं जी गार्डन कैसे साफ करते हैं। वेदर भी अच्छा है और तो थोड़ी सी सफाई भी कर लेते हैं। बच्चे भी करते तरह नहीं है, बाहर गए हुए हैं, तो इससे अच्छा और क्या हो सकता है कि अगर आपको टाइम मिल रहा है, आपको चांस मिल रहा है, तो आप क्यों ना सफाई करें। तो अभी आपको दिखाते हैं साथ में सफाई करके। उस साइड से शुरू करते हैं।
It is all around us. Even now, in this very room. You can see it when you look out your window or when you turn on your television. You can feel it when you go to work, when you go to church, when you pay your taxes. हो गया जी। One mission complete. It is the world that has been pulled over your eyes to blind you from the truth. आज बताना कैसा लग रहा है? नाइस एंड क्लीन। ऐसा लग रहा है ना जैसे ग्रीन कारपेट है। इसको ऐड कर लेते हैं इधर। ये टूल्स बहुत ज़रूरी हैं। अगर इतना बड़ा गार्डन हो ना आपके पास, ये ख़ास तौर पे ये चीज़ें बहुत ज़रूरी चाहिए। शुक्र है कि मैंने सिर्फ इतना ही रखा हुआ है, ये वाला जो ग्रास वाला एरिया है। बाकी जो ऊपर है सारा वो बच्चों के लिए है, प्ले करने के लिए, खेलने के लिए। उसे सफाई करने की कोई ज़रूरत नहीं है, सिर्फ यही है बस। अली भी आज हेल्प करा रहा साथ। नॉर्मली अली ही करता है, लेकिन मैंने कहा चलो आज दोनों इकट्ठे ही करते हैं। ऑलमोस्ट हो गया। नेक्स्ट प्रोजेक्ट है हमारा, वो है कार वॉश। तो अभी गाड़ी वॉश करके दिखाते हैं आपको। 20 पाउंड सेव करके दिखाते हैं आपको। इसको मतलब अंदर मार। चेक करें कैसा खूबसूरत लग रहा है, नाइस एंड क्लीन। अभी आपको गाड़ी दिखाते हैं, गाड़ी कैसे वॉश करते हैं। दिस इज हाउ यू सेव 20 pounds। अपना जेट वॉश, अपना ड्राइव है। गाइस अभी आपको बिफोर और आफ्टर दिखाते हैं।
ये बिफोर है, अभी जब बिल्कुल क्वालिटी लेते हैं ना, आफ्टर दिखाते हैं आपको। गाइस दिस इज़ आफ्टर रिजल्ट्स। Few moments later. गाइस आज आपके साथ शेयर करते हैं लाहौरी स्टाइल फलूदा रेसिपी। तो सबसे पहले को जो लेना है वो आपने दूध उसको गर्म करना है और सामने इसमें शुगर ऐड करके थोड़ी सी इसको थोड़ा थिक करना है और पकाना है अच्छी तरह ताकि थोड़ा सा थिक हो जाए। उसके बाद आप आ जाए रूह अफ़ज़ा, ये आपने ऑलरेडी पानी में डाल के इनको जो सा है पका लेना है। तो पता ही है ना तोखम लगा कहते हैं इसको। एंड देन सेवियाँ आपने बॉईल कर लेनी है फलूदे के लिए। ये वर्मासली ये सेवियाँ जो भी है इसको कहते हैं वो ये वही है। गाइस सेवियाँ और रूह अफ़ज़ा और तोखम लगा और थोड़ी सी शुगर ऐड करेंगे अपने मीठे के लिए बस। और अभी इसको थोड़ा सा कुक करके बस ये रेडी है। इसको फिर थोड़ा ठंडा होने देंगे और ग्लास में आइसक्रीम जाएगी फिर ये जाएगा बस फलूदा रेडी। कोई बड़ी साइंस नहीं है, एवरीबॉडी कैन मेक। तो ये थोड़ा सा खड़ा होना पड़ता है पास दूध के। अच्छे कैन यू सी द सेवियाँ कैसे लग रहा था हो गई हैं सारी। ये रुख लगा सेवियाँ। थोड़ा सा 2-3 ड्रॉप्स रूह अफ़ज़ा के डाल दो। It's gonna go to a thing. Wait, you need that rosy flavour though, isn't it? Yeah, just 2-3 drops, that's it. Oh, do I make sure? That's it, that's it, that's it, that's it. That's it. Now this colour's looking nice. You look. Yeah, like a pink tea. I need to learn how to make this thing. Just a bit more boil, yeah, that's it. Bas guys, almost ready है। That's it. और फिर आपको फाइनल इसकी जो प्रिपरेशन है वो दिखाएंगे और आपको टेस्ट करके भी बताएंगे कैसा बना है। तो गाइस प्रिपरेशन टाइम आ गया। नॉट टू मच। ऐसे जी रूह अफ़ज़ा जो है ना आपने ग्लासों की बाउंड्री पे लगाना है। That's it. और ये सीधा अब ग्लासों में जाएगा। ऑलमोस्ट रेडी है। Shall I off this now, yeah? चलो जी, I'm gonna turn the gas off. That's it. ये बड़ा सही थिक करके जो है ना रेडी हो गया ये। लो जी, That's it. ये देखिए जी ग्लास रेडी है। Watch your hands. बस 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 आइसक्रीम भी डाल दी है ना। I think we need another glass. Yeah, another glass. Get one more glass. Yeah, put this back a bit. फलूदा is ready. अभी इसको ठंडा करने के लिए फ्रिज में रखेंगे और कुल्फी आइसक्रीम एंड जेली। जेली भी ऑलरेडी बना दी हुई है। थोड़ी सी जेली डालेंगे और थोड़ी सी आइसक्रीम और इंशाल्लाह फिर आपको खाया के बताएंगे कैसा बना।
और वेरी इजी रेसिपी है, कोई बड़ी साइंस नहीं है। दूध गर्म करना है, सेवियाँ बॉयल करनी है, तुखम लगा पानी में डाल के ठंडे करने हैं, रूह अफ़ज़ा, उसके बाद अपना जिस तरह की भी आप टॉपिंग चाहते हैं आजकल बाजार से मिलती है। ये सब ड्रामे हैं आपने जो देखते हैं ना बाहर, कोई मुश्किल काम नहीं है, वेरी इजी रेसिपी। दूध गर्म हो जाए, तुखम लगा डाल दो, अंदर रूह अफ़ज़ा डाल दो, सेवियाँ डाल दो, चीनी डाल के थोड़ा सा चेक कर लो कितना मीठा चाहिए आपको, मिक्स करके और उसके बाद फलूदा रेडी। ऐसे गाइस ये है जेली बस, ये है जी कुल्फ़ा फ्लेवर आइसक्रीम। आप अपनी मर्ज़ी की कोई भी ले सकते हैं, लेकिन हमने जो सी है वो कुल्फ़ी वाली ली है, कुल्फ़ी वाली ज़्यादा अच्छी है। तो अभी दूसरा ग्लास करते हैं रेडी, थोड़ी सी Tell me how much you have. Alright, so there you go. In you go. You tell me how much you want. That's it. I think you need more. What's that? Is that all? Yeah. Okay. No, let's see. Let's see. Guys, देख सकते हैं फलूदा is ready. 3 ग्लास. Very easy and simple recipe. Let me take one for you. Mama. Wow, that's sick. Guys, pass हो गया फलूदा. Thumbs up from me. Well done, missus. Guys, so आज का व्लॉग इधर ही ख़त्म करते हैं, और एंडिंग जो सी है वो आपको एक ख़ास बंदे से मिलाना है। अचानक ही बस एक बंदा आया, उसने सरप्राइज़ दे दिया। बड़े अच्छे तरीके से आप जानते हैं उसको, बहुत आप व्लॉग में उसको जो सा मिस करते हैं। सो बगैर इंतज़ार कराए आपको उस बंदे से मिलाते हैं, और वो है जी अस्सलाम वालेकुम। हाँ जी Guys, how are you? की हाल चाल है? ठीक ठाक हो सब? बड़े दिनों बाद आए हो। बस चक्कर ही नहीं लगा, हाँ थकावट इतनी हो गई थी ना ईद से, माशाल्लाह माशाल्लाह, तो मैंने कहा चलो आए हैं तो चक्कर लगाएं। सही है, गुड हो गया। तो बस ये एक स्वीट थी स्पेशल आपके लिए हाय लेके हाय आया था, हाय हाय, पाकिस्तान की खलीफा की खताइयाँ। माशाल्लाह माशाल्लाह। तो मैंने कहा चलो आपके साथ भी, दोस्तों के साथ भी शेयर करूँ। ना ना गुड हो गया जी। स्पेशल खताइयाँ आई हैं जी पाकिस्तान लाहौर से, खलीफा की। अगर आप लोग लाहौर गए हैं तो आप जानते होंगे कि खलीफा अंदरून शहर लाहौर बड़ी मशहूर है जी इसकी ये खताइयाँ। तो ये बाट साहब ने स्पेशल मंगवाई हैं पाकिस्तान से, तो बाट साहब ड्रॉप करने आए थे, तो थैंक यू बाट साहब। थैंक यू वेरी मच। और दूसरा बताना भूल गया, थैंक यू वेरी मच फॉर योर हॉस्पिटैलिटी। माशाल्लाह माशाल्लाह। तो जनाब ये फलूदा है, गाइस ये स्पेशल फलूदा। गाइस ये बाट साहब के नसीबों में था, देखें अल्लाह ने कैसे नसीब लिखे हुए हैं कि बाट साहब मुझे मिलने आए हैं, और एक गिलास मैंने एक्स्ट्रा बनाया। मैं सोच रहा था कि कल नेक्स्ट डे जो है इसको पीऊँगा, लेकिन बाट साहब के देखें ये नसीबों में था, ये उनका रिज़्क था ये। जी हाँ, जो माशाल्लाह मुझे मिल गया। यस, अब गाइस इसको मैं बड़ा एंजॉय करें मर्ज जी, बिस्मिल्लाह करें। इधर ही हमने कहीं भी नहीं जाना, इधर ही। अब ये फिल्म लगा लेनी है, बस 2 घंटे 3 घंटे इधर ही, 2-2.5 घंटे इधर ही है। तो गाइस इंशाल्लाह आपको बताऊंगा कैसा टेस्ट। एक चम्मच लेके पहले बताओ ना। तो ले जी गाइस की खातिर, आपकी गाइस की पुरजोश, तो उसकी खातिर जनाब बट जी ये फर्स्ट टाइम बनाया, ऑनेस्ट रिव्यू। इट्स रियली नाइस, टेस्टी, चलो जी पास हो गई, इज नाइस। लो जी फलूदा पास हो गई, थम्स अप बट की तरफ से, थम्स अप जी, थम्स अप गाइस। तो अभी आज का व्लॉग करते हैं इधर ही ख़त्म, व्लॉग काफ़ी लंबा हो गया ये वाला, तो इंशाल्लाह सी इन द नेक्स्ट वन वेरी सून। अपना बहुत बहुत ख्याल रखें, दुआ में याद रखें, और प्लीज़ चैनल को ज़रूर लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना है आपने, और कमेंट डाउन बिलो एज वेल।
अल्लाह हाफिज़।